ट्रेकिंग बहुत थर आसी किंतु ये टाइम बहुत मजा लगुच। हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग ऑन माय यूट्यूब चैनल एमएस ब्लॉग। आज डेट हूँ 17 सेप्टेम्बर तो विश्वकर्मा पूजा। मुझे एक्चुअली अच्छी ए देखिपे बाकी सब ये जो आगुरी थी कोविड हॉस्पिटल थिला यही जगह को आसी एक्चुअली। तो आज मुझे एक्चुअली फर्स्ट डोज ही नेली। तो ये अच्छा मिसेस टे छाई बस रो कहीं कहीं देखिपारूनी ये छाई बस मिसेस। तो आज ब्लॉगटा यू स्टार्ट कर तो प्लान कराई गोटे जगह जीवार अच्छी आउ जड़े आम सागर जी से अच्छा बारिपदारे। तो ये जगहटा वैक्सीन आम नेलु एक्चुअली देउड़ी नेलु तो बारिपदा जीवा ना तो से ये जगहटा देखला बेले मन पड़गला आज वैक्सीन नेली। तो आज ये हॉस्पिटल भी देखईदेली कि कह दी दिन तले एत वर्षा थिला आज खरा वर्षा जमती होता आज खराटा भी सेमती। पहाड़ आपण मैंने गेस करिकी जानी पारे जगहटा कौ जगह बारिपदारू मैक्सिमम 20 किलोमीटर दूर ए जगहटा आपण मैंने गेस करें मुझे जानी। पहाड़ देखा जाउची आउ वाटरफॉल भी अच्छी। सिमिलीपाड़ गेट स्वागतम सिमिलीपाड़। तो ये लेफ्ट को गले सीताकुंड और सीताकुंड पाखापाखि केते किलोमीटर 3 किलोमीटर पाखापाखि हम ना मे बी 3 किलोमीटर पाखापाखि हम। आउ एपटे फास्ट आसो लुलुंग आसो लुलुंगटा तथापि 6 किलोमीटर हो ना। तो आम भावुँ क्या जावा आम हाँ लुलुंग जीवानी रास्ता भी आगे बहुत केचरा थी बहुत खराब रास्ता अच्छी आठ को गले नेटवर्क ही पाइबनी। तो आम जल्दी भी जीवार अच्छी वर्षा हो जाऊँ। तो आम एठू लेफ्ट को नेबा लेफ्ट को जीवा सीताकुंड। दियो भाई मान को खाइबार बादाम पीसे पीसे दियो 7 जण केड़े पीसे हो तो बाटी की दियो जे दबो तार पुण्य हो होला पुण्य पुण्य गले चॉकलेट मिलबो ना से जोरी सो खाई सरलानी के कुरकुरी खाती
कली जुगे पशु मानकर कथा बुझुंट मैंने ना कि पशु मानकर भाषा बुझी पारुछंती ये सब व्यक्ति यही सब यही महिला माने ताकू धरिकी खुआई दियो ना। मु एक्चुअली भाभी जे बहुत फाँका फाँका लगे तथापि पर्यटक आसछंती यही देखी पारे तो जगहटा आज टी अलग प्रकार फिलिंग्स होची केंती कहीं वर्षाटा अलग प्रकार होती तो ये गला बेले माने आगु एत साउंड हो न था जो पानी रो साउंड तो आज किंतु पूरा साउंड होची। एक्चुअली आग थर जो आसती एत पानी नथिला तो पानीटा देखी पारे पछरे और बैकग्राउंड के साउंड होची सेटा साउंड भी शुणी पारे आउ जदि मु 2 दिन आगु आसता पानीटा अलग प्रकार देखई था आपण मानकु केमती जो हलदिया कलर पानी थिला तो ए पानी टिके कमी जाइए। भाई एत पानी अच्छी सीताकुंड सीन एमती जो फास्ट जो तल कुंडटा थाए से कुंडटा जावाई भी मेहनत लगी जाऊँगी मैंने ट्रेकिंग करने पड़ू माने टे पहाड़ चढ़ाई पड़ू आगु जो फास्ट कुंड थिला सेटा पानी जो फुल हो जाए तो से नाल ही जाऊँ फास्ट कुंड पहुँची जाऊँ एवं भाई से सीन हो पारे पानी अलग प्रकार अच्छी से जो पानी जो जाऊँगी माने कौन कह जो नाल से जाई हेनी पूरा ट्रेकिंग करके आसवा पड़ो तो भाई बहुत कष्ट लगुच बहुत दिन पर ट्रेकिंग कराऊँ। सीताकुंड गोटे हनुमान मंदिर थाए आपड़ जदि कहीं आसी था देखी माने देखी थे तो से मंदिरटा ये अच्छी एवं आम अच्छु कौटू कौटी अच्छु तो जो फास्ट कुंड से उपरे ही अच्छु तो ये तले अच्छी फास्ट कुंड तलकू जावा फास्ट कुंड तलकू पहुँचवा केमती लगुच एत दिन पर ट्रेकिंग कष्ट लगुनि तो फास्ट कुंड पहुँचवा गले आउ एतकी जावाक अच्छी। केमती लगुच फास्ट फूड पहुँचिकी सीताकुंड बहुत थर आसी किंतु ये टाइमटा बहुत मजा लगुच पानीटा देखिकी आगुरी आसते ऊपर पानी पड़ू था तो ये पानीटा अलग प्रकार पड़ुची लगुच चाउल बजार जमी पानी पड़ूला वाटरफल सेटा कि बहुत ऊपर था ऊपर पानीटा पड़ूला से आम उपर छीटा पड़ूला तो यहाँ एत तलू पड़ी छीटाटा आसूँ आपण मैंने देखिकी जापारे पानीटा केते जोर पड़ू भाई मजा आसीगला मज़ा आया और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।
रील्स बनैबो रील्स दियो आज कैमरा रे रील्स बनैबा गीत डायरेक्ट गाई गई तो अब लेट करवा नहीं पड़ेगा तो बहुत अवश्य बहुत मजा लगिला तो यहाँ आगु एत थोड़ आसी तो केवे एत पानी देखी नी तो यहाँ फास्ट टाइम एत पानी तो मजा ऑब्वियसली लगे फिलिंग चला जे सतरे जमी चाउल भजा ऊपर जो लास्ट कुंड को पहुँची जाती सेमती फिल है भाई तो आम जो ट्रेकिंग करने आगु जो देखी जो मो सांग मैंने थिले तो से कुरकुरी दिखाई आउ से कही ये बसता आम आसिले आउ थे कुरकुरी देवा तो भाई मान को आम उपर से भरसा विश्वास अच्छी बसी थे तो आस आ दुकान पाक खायापी दिहब आ भाई आ उफ माने हम ये जो थे कुकुर तो जीवा टाइम से कुरकुरी लेज देती तो खाली एमती कही जे ये था वेट कर था आसिले आम देवा आउ थे कुरकुरी तो सही तले ही बसते तो से आउ थे कहीदेलु पछरे आस दुकान पाक कुरकुरी दिहब से तुम्हें दो ना हाथ रे पार्टी दियो उदार छेड़ी गाले उठी जा देते देते पानी उठा दे तुम्हें कड़ी गुटिया दबो तांको उठा करबो केड़े उठवे